Thank you so much, and I wish the cast and crew good luck for your movie release. So thank you so much for that. We sign off for this lovely evening, and the party is now open. Have fun. Thank you so much. Well, a very good evening, ladies and gentlemen. Imran Hashmi, and with him, can we have the gorgeous Humaima Malik? Please welcome the star cast of Raj Ahmed Hallal. Well, first of all, it's a great pleasure to have you here. I would like to tell you street song to a nice groovy cool track. So this was it, Flip Your Collar, and then of course jo video humne shoot kiya hai, jo Remo ne shoot kiya hai, that just takes the song to the next level. I love the visuals. Definitely, if you see the video, you are gonna love it. So about the song, what do you have to say? Well, I would not take too much of credit for shooting the song, because this was completely done by Remo. Remo's got him to dance, but when it comes to the tune, my brief to Yuvan was ki yaar, I want this year's Lungi Dance. That if last year was Lungi Dance, this year has to be my song. And I think this is a great party track. When you listen to it, you will feel like dancing. And my only brief was that, listen, let's come up with a step that anybody and everybody can dance to. Which is why Flip Your Collar, and when you see him flipping your collar, you will just love it. Definitely, in the next sometime, everybody here will get a chance to watch it. Humaima, one question to you. Something different from Imran for the first time, how was your experience? From Imran, different avatar, and how was your experience with the song? I've been saying this, that I really loved him dancing in both of the tracks, in Dukki Tikki and Flip Your Collar. I think that he had worked really hard to learn the steps and everything, and he's a good dancer. And who says that he can, you know, he have never done this before. It doesn't show. I think that he looks really good, sexy, and entertaining. Definitely, very entertaining. Now, one question, it conceptualized kaise hua? Gana conceptualized, idea yahi tha ki we had romantic songs in the film, we had a street song, we didn't have a one dancey peppy number, and I was very clear that I needed something for the end credits, a promotional song which, you know, people will like to party on, which is where I felt that okay, let's try and do something different, and when you guys see the song, y'all will come to know what we've tried to do. So with that, I would request everybody to take your seats and
Well, with that, we open the floor for questions. Any questions now? Imran, hi. This side, to your right. Okay, like the song very much. Thank you so much. Mahesh Bhatt has brought out the best of Kisser in you. And iske baad, is film mein hum aapka dance ka side dekh rahe hain. Kitna mushkil tha aapke liye ye? Well, you know, I generally, I'm a reluctant dancer on screen. I've never really, for the first 4-5 years of my career, I didn't really have to dance because of the roles that I was doing. I was doing more noir, the kind of roles that were there, more erotic thrillers. लेकिन इसमें बहुत इंपॉर्टेंट था कि एक एसेंस आए डांस का, क्योंकि राजा नटवरलाल का कैरेक्टर बहुत ही फ्लैम्बॉयंट है. इट्स अ फन लविंग कैरेक्टर. ही इज ऑब्वियसली डार्क शेड्स हैं, ड्रामेटिक है, बट ही इज ऑल्सो एक्सट्रीमली लाइवली एज अ पर्सन. तो ये दो ट्रैक्स हैं जो दुखी दिक्की और अभी इसके बाद फ्लिप योर कॉलर ब्रिंग्स द एसेंस ऑफ अ सर्टन यंग वाइब एंड एनर्जी, कूल हिप एट द सेम टाइम स्ट्रीट. तो टपोरी है लेकिन एक कूल टपोरी है. दैट्स व्हाट वी ब्रॉट आउट इन द सॉन्ग. सेम टाइम यू नो रेमो के साथ कोरियोग्राफी करना बहुत चैलेंजिंग होता है, बिकॉज रेमो जिस तरह से स्टेप कराता है, डू यू फील इट्स मोर चैलेंजिंग फॉर यू? नहीं, रेमो को मैं बहुत सालों से जानता हूँ. जब हमने झलक दिखलाजा किया था तो उन्होंने मेरी सिर्फ एक उंगली उठाई थी, क्योंकि उन्होंने बोला था कि मेरी लिमिटेशंस क्या है एज अ डांसर. तो इसमें ऑब्वियसली 7-8 साल के बाद थोड़ा इम्प्रूव हुआ हूँ मैं, एंड रेमो हैज अंडरस्टूड दैट. एंड मेरी लिमिटेशंस को दिमाग में रखते हुए रेमो ने इसको कोरियोग्राफ किया है, एंड आई थैंक हिम फॉर द काइंड ऑफ स्टेप्स दैट ही इज गिवन मी, व्हिच आर सिंपल, नाइस, यू नो, हिप. सो आई थिंक इट्स ड्यू क्रेडिट टू हिम. रेमो बिलीव्स लाइक वो जो उंगली उठाकर जो एक स्टाइल होता है उनका आपके साथ, तो इट रियली वर्क्स एवरी टाइम, यू नो. अभी तो मैं उंगली के साथ साथ और कुछ और सब कुछ हिला रहा हूँ. मैं पैर भी हिला रहा हूँ, हाथ भी हिला रहा हूँ. तो तभी वो एक कल्ट स्टेप हो गया था, झलक दिखला जाओ. इसमें भी है इनफैक्ट लाइक दैट. हाँ, वो हाँ स्टेप है. वी हैड टू ब्रिंग दैट आउट अगेन इन दिस. बट अपार्ट फ्रॉम दैट, द अदर हुक स्टेप्स इज अबाउट फ्लिप योर कॉलर. एंड होपफुली इस गाने को देखने के बाद लोग सब शर्ट्स पहनेंगे, एंड इट विल बी अ कल्ट. एवरीवन विल बी फ्लिपिंग देयर कॉलर. वेरी कलरफुल. ये राजा नटवरलाल का लुक है और मैं रानी नटवरलाल हूँ. तो ऑफ कोर्स मैंने मुझे लगता है कि इमरान की जो लुक है वो बहुत ही सेक्सी है इस फिल्म में. और सिर्फ मैं नहीं, मैंने बहुत सारे लोगों को और देखा है ऐसी डेनिम शर्ट्स फंकी पहने हुए. सो आई एम सपोर्टिंग राजा नटवरलाल. मेरा सवाल है कुणाल देशमुख से, जाकिर सिसोदिया, फरोम मकराना मैगजीन. राजा नटवरलाल जैसी फिल्म बनाने का डिसीजन आपने कब और क्यों लिया? कब और क्यों लिया? आइडिया यही था कि एक एंटरटेनिंग फिल्म बनाए, और मुझे कॉनिंग, ठगने का जो सब्जेक्ट है, पसंद है. एंड आई फेल्ट टू डू अ कॉन फिल्म विद हाशमी विल बी परफेक्ट, बिकॉज ये लगते ही कॉन मैन है. बारह बज गए, इससे तो मैं बोलने वाला था. 12 बज गए क्या? हाँ, 12 बज गए. या ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की टाइमिंग, क्योंकि आई थिंक आप लोगों के और इवेंट्स थे आज, इसलिए. इट्स गॉट नथिंग टू डू विथ आर फिल्म या कोई 420 या कुछ. 12 बजे का. बट द लुक ऑफ द फिल्म इज वेरी जैजी, बहुत जैजी टाइप का रखा हुआ है. मतलब ये वेरी मोस्ट ऑफ द टाइम यू सी काफी. What was the purpose behind it? Like, I would not say jazzy, but when you look very at colorful, you could say when you look at a street corn film, it needs to be vibrant, it needs to be colorful, it needs to have life. It is, you know, the film has got entertainment, it's got some humor, it's got drama in it, and I was very clear that when you make a revenge corn story, I didn't want it to look like a dark film. I was very clear that it needs to have that vibrance in life, which is why if you look at the songs, if you look at Flip Your Collar, especially colors jo hai, costume jo hai, we've tried to keep it all upbeat. I think that's also why we changed the name. Shatir se humne Raja Natwarlal se rakha, kyunki Shatir ka earlier title tha, dramatic tha, edgy tha, it defines the film. Kyunki is film mein bahut ek tarah se Shatir hai, lekin Raja Natwarlal because ek flamboyant character hai, tongue in cheek, funny, hip, cool hai, tapori hai, lekin दो फेज हैं कैरेक्टर्स के. किस तरह सड़कों से शुरुआत होती है
और उसके बाद जो इसका अपने भेस को बदलता है और कैसे सेकंड हाफ इस कैरेक्टर का सेकंड फेज है. सो यू हैव टू सी द फिल्म टू अंडरस्टैंड कि फ्लैम्बॉयंस कैसे उभर के आता है कैरेक्टर से. Umema, we're talking about your fans in Pakistan. I mean, in fact, like you must have got lots of reaction also. How do you react to that thing? जैसे यहाँ पर बॉलीवुड में जो भी पाकिस्तानी हीरोइन दे कम ओवर हियर, वहाँ पर उनका रिएक्शन कुछ अलग सा होता है. तो हैव यू फॉलोड, क्या है वहाँ पर क्या हालचाल है? इमरान हाशमी की बहुत ही बड़ी और बहुत ही ज़्यादा फैन फॉलोइंग है पाकिस्तान में. ही इज़ वन ऑफ द मोस्ट लवेबल एक्टर्स फ्रॉम बॉलीवुड. सो बहुत ही अच्छा रिएक्शन है, इसलिए क्योंकि मेरी पहली फिल्म हिंदुस्तान इंडस्ट्री में इमरान हाशमी के साथ है. लोगों को बहुत पसंद आ रहा है, सब लोग बहुत लुक फॉरवर्ड कर रहे हैं और इसी तरह की एक्साइटमेंट है जिस तरह की इंडिया में. कोई कॉन्ट्रोवर्सी नहीं है, सब बहुत खुश हैं. अभी शूटिंग चल रही है वहाँ पे, मैं यहाँ आया हूँ प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए. बट आई विल, हम कोशिश की है कि एक शेड्यूल उनका है जो ख़त्म होना है अभी, और इसके साथ साथ इस फिल्म की मार्केटिंग चल रही है. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि ये फिल्म बहुत ही अच्छी फिल्म बनी है. फॉर सेल्फिश रीजंस आई एम हियर टू प्रमोट दिस फिल्म. आई थिंक दे हैव अंडरस्टूड दैट, दे हैव अंडरस्टूड दैट एंड आई थैंक देम फॉर दैट. कहीं हम, हाँ प्रॉब्लम्स हो रही हैं, लेकिन हम रिटर्न में अमेंड्स, हम लोग शेड्यूल को डिवाइड करके, जैसे मैं यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आया हूँ, वापस जाके मैं शूटिंग करूँगा रात को, फिर से कल एक इवेंट है. तो दिया विक्रम इज मेकिंग अ लॉट ऑफ अमेंड्स टू मेक श्योर दैट कि मैं प्रमोट भी करूँ और साथ साथ शूटिंग करूँ. इमरान, एडिंग टू द क्वेश्चन, अगर मैं गलत नहीं तो जन्नत 2 के टाइम पर भी महेश सर ने ऐसे कुछ कहा था कि आप कुत्ती कमीनी चीज़ हैं और बहुत बढ़ गए आप आगे. इस बार भी जब फिल्म रिलीज होने वाली थी उससे पहले ही हुआ था, तो क्या आपको नहीं लगता प्रमोशन के हिसाब से हो रहा ही है? बिल्कुल, कुत्ती कमीनी चीज़ तो मैं के सी था फिल्म में, लेकिन उस इसमें और भी बड़ी कुत्ती कमीनी चीज़ हूँ. तो आई एम श्योर ग्रेजुएट हो गया हूँ मैं जन्नत 2 से, अभी इसमें राजा नटवर लाल का. आई थिंक KKC 2 है ये कैरेक्टर, इट्स टेकिंग दैट KKC 2 ऑन टू नेक्स्ट लेवल, क्योंकि हर चीज़ इस फिल्म में एम्ड है. एंड आई थिंक भट्ट साहब जब फिल्म देखेंगे तो उनको पता चल जाएगा कि यस, जो कैरेक्टर वो था उससे ज़्यादा कमीना है ये, इसमें मैं और भी ज़्यादा कमीना हूँ, लेकिन ये बहुत ही लवेबल कमीना है. एंड द ऑडियंस विल लव हिम फॉर दैट. एंड मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, वेन यू सी राजाज कैरेक्टर, लोग जन्नत ऑब्वियसली एक कैरेक्टर दैट्स इट्स वन ऑफ माई फेवरेट कैरेक्टर्स, बट दिस इज टेकिंग इट टू द नेक्स्ट लेवल. और आई थिंक अभी वो समझ गए कि अभी ये करना पड़ेगा इस फिल्म के लिए. पर भट्ट सर का जो ट्वीट है वो एकदम सही टाइमिंग पर नहीं हुआ है, जब आप राजा नटवर लाल का प्रमोशंस कर रहे हैं और उसी वक्त ये हो रहा है ट्वीट? तभी होगा ना जब मैंने एक्चुअली प्रॉब्लम थी शूटिंग में, और जब मिस्टर एक्स की शेड्यूल का कहीं थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ है, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुआ है. वी आर फॉरसीइंग अ मेजर प्रॉब्लम, लेकिन हमने सोचा है कि कहीं दोनों प्रोडक्शन हाउसेज ने सोचा है कि ठीक है, वी हैव टू सॉर्ट दिस आउट ऑल्सो, और उनकी शूटिंग भी साथ साथ करनी है. तो वो सिर्फ एक दिन का प्रॉब्लम था, इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है. इमरान, या बट एज अ फैमिली वी हैव ऑलवेज वॉश्ड डर्टी लिनन इन पब्लिक, एज यू नो यू वी ऑल हैव डन दैट, एंड दैट हमारी आदत है वो. So this is also is something that got out. Or yeah. Imran, जहाँ तक मेरा knowledge है कि ये पहली बार आप dance कर रहे हैं. जहाँ तक पहली बार dance नहीं कर रहा हूँ. मतलब शायद उसमें dance कर रहा था आपको, आपने notice नहीं किया, मैं कुछ और कर रहा था उसमें. लेकिन हाँ, an out and out dance number इसमें ये है. Shanghai में थोड़ा बहुत किया था, वो एक टपोरी dance था, लेकिन अलग किस्म का टपोरी dance था. इसमें एक बहुत ही cool track है. And it is a dance number. Shanghai ka number dance number nahi tha. Jannat 2 mein bhi thoda bahut kiya hai maine. But yes, this is my out and out. Keh sakte hain ek itemish song jo film mein. To hum aisa maane ki serial kisser ke baad ab serial dancer banne ki? Hopefully not. Main ummeed karta hu ki agli film mein mere directors mujhse nahi nachwayenge. But you never know. Kunal might make me dance my next film also. So. इमरान, और एक सवाल जानना चाहूँगा कि 4-5 दिन पहले हमने प्रिंट में तो स्टोरी पढ़ी थी, हम इलेक्ट्रॉनिक को भी हम एक छोटी सी बाइट जानना चाहेंगे कि आपके जो अयान बेटे हैं वो उनकी जो है तबीयत मतलब काफी खराब थी, तो अब हमने जो प्रिंट में पढ़ी थी तो पांच, कैसी पांच दिन पहले नहीं, पांच महीने पहले थी. हाँ, अभी ठीक हो गए, अभी यहाँ पे हैं, स्कूल में जा रहे हैं. इमरान, दिस इज अमित है, अमित फ्रॉम सोच मैगजीन. आपकी मूवीज़ के गाने काफ़ी हिट रहते हैं,
काफ़ी नंबर्स काफ़ी अच्छे होते हैं एंड मैंने अभी कहीं पढ़ा था, आपने एक इंटरव्यू दिया था जहाँ पर आपने ये बोला है कि ये जो मूवी है राजा नटवरलाल ये किसिंग विद फैमिली मूवी है. तो मैं थोड़ा सा इस बारे में जानना चाहूँगा कि एग्जैक्टली किसिंग विद फैमिली. यस, डोंट बी कंफ्यूज अबाउट इट, थोड़ा कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट है, मेरी फैमिली भी कंफ्यूज हो गई थी. बट यू सी द थिंग इज, जब एक रोमांटिक फिल्म होती है तो थीमेटिकली फिल्म जैसे इरोटिक थ्रिलर हो तो थीमेटिकली आप उसको फैमिली ऑडियंस के लिए नहीं बना सकते हैं. लेकिन एज अ थीम राजा नटवरलाल फैमिली जाके देख सकती हैं. अ किस डज नॉट मीन इट्स नॉट इट विल बी एन अडल्ट फिल्म, क्योंकि मेरी पिछली फिल्म जो थी एंड वी हैव ऑल्सो शोन इट टू अ सर्टन सेक्शन ऑफ द ऑडियंस दिस फिल्म फोकस स्क्रीनिंग्स में, और उन्होंने कहा है कि ये एक्चुअली पहली फिल्म है इमरान की जो हम अपने फैमिली के साथ देख के हमें शर्म नहीं आएगी. विद द एंटायर फैमिली वी कैन गो विद आवर किड्स विद आवर ग्रैंड पेरेंट्स एंड वॉच दिस फिल्म. तो ये दिस इज अ यूनिक थिंग फॉर मी. बट ऑल्सो आई थिंक सेंसर में वी हैव गॉट ऑलमोस्ट आई थिंक वी हैव गॉट अ यूए सर्टिफिकेट फिल्म के लिए. तो इट्स नॉट एंड एक्चुअली इसके लिए एक और पार्टी देनी पड़ेगी क्योंकि मेरी पहली यूए सर्टिफिकेट without cuts, without any dialogue cuts, without any scene cuts. Imran, thank you. Well, thank you so much for your lovely time. Can we have a huge round of applause for our cast and crew? Last question, sure deal. Independence Day आ रहा है. आप तीनों की तरफ से एक विशेष चाहिए थी. एक कोई गाना जो Independence Day के समय आपके ज़हन में आता हो और कोई एक चीज़ जो आप देश के लिए करना चाहते हैं. Well, hopefully लोग अभी Flip Your Collar Back launch हो गया है YouTube पे, तो लोग Flip Your Collar Back सुनेंगे Independence Day पे. But best wishes for the Independence Day and I'll be celebrating it with my family and friends. मुझे तो सिर्फ वंदे मातरम आता है. वेल, इसी के साथ बहुत बहुत शुक्रिया आपका. Well, thank you so much. Good luck for your movie release. Well, thank you so much with that. We sign off for this lovely evening and